गाइस, आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही ख़ास यूनिक फ़ैन जिसके फीचर्स और फंक्शंस बहुत ही कमाल के हैं। तो आप बने रहें इस वीडियो में और वीडियो को आखिर तक देखिए। साथ एक इम्पॉर्टेंट बात हम कर रहे हैं इस फ़ैन का गिव अवे, तो इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पार्टिसिपेट ज़रूर कर लीजिए। इस कंडीशन ये भी है कि जब तक इस वीडियो पर 1000 लाइक्स कंप्लीट नहीं हो जाते, हम जब तक गिव अवे के विनर को अनाउंस नहीं करेंगे। तो लाइक बिल्कुल करिए, वीडियो पे बने रहे, हमारे चैनल पर बने रहे। सब्सक्राइब अगर आप सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए कि हम आगे फ्यूचर में बहुत सारे गिव अवे लेके आने वाले हैं। तो स्टे ट्यून। एक इम्पॉर्टेंट बात, विनर पिक हम या तो गेम से करेंगे या तो फिर रैंडम कमेंट से करेंगे ये, और रिज़ल्ट उसी वक्त आएगा जब तक इस वीडियो पर 1000 लाइक्स कंप्लीट ना हो जाए। टारगेट बहुत ही छोटा है। सपोर्ट करते रहिए और एंजॉय करिए इस वीडियो को।